वैसे तो ये बर्ड काले रंग का ही होता है, लेकिन इसकी नेक के नीचे कमाल का चमकीला फैदर बनता है, जिसको ये डांस करते टाइम पूरी तरह से खोल देता है और बेहद सुंदर लगता है। ये बर्ड फीमेल बर्ड को इम्प्रेस करने के लिए ऐसे डांस करते हैं और अपनी खासियत के लिए ये काफी मशहूर भी है। इस प्रजाति में मेल बर्ड और फीमेल बर्ड एक दूसरे से काफी अलग लगते हैं, लेकिन मेल बर्ड ज्यादा अट्रैक्टिव दिखता है। न्यू गिनिया के जंगल में पाए जाने वाले बर्ड की संख्या काफी तेजी से घट रही है, जिसकी वजह से ये बेहद कम दिखाई देता है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लेना और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड अपने रिलेटिव के साथ जरूर शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।